बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त भाई खैरियत होंगे। दोस्तों मैं मोहम्मद शहजाद डेरा कदी ख़ान से बात कर रहा हूँ। माशाल्लाह फिर से आप दोस्तों के लिए टेडे और बरबरे नस्ल के मेल फीमेल माशाल्लाह लेके आए हैं। बहुत ही खूबसूरत और प्यारी चीज़ें हैं। इनमें बकरियाँ जो हैं वो गब्बान हैं और जो बकरे हैं माशाल्लाह ब्रीडर वो भी आपको दिखाते हैं। बकरियाँ कन्फर्म गब्बान है, ठीक है ना भैया। माशाल्लाह बकरियाँ भी आपको दिखाते हैं और उनके हवाने भी चेक कराते हैं। फर्स्ट टाइम अभी है ना, तो ये अपनी थैलियाँ बना रही है माशाल्लाह। ये चेक करें, डबल हड्डी वाले जानवर जो ब्रीडर है, ये काफ़ी बड़ा ब्रीडर है, ठीक है ना। काफ़ी मस्ती वाला और काफ़ी बड़ा ब्रीडर है माशाल्लाह से। ये चेक करें, टोटल 9 दाने हैं, इनमें 5 फीमेल और 4 मेल है। ये भैया ज़बरदस्त चीज़ें, अगर आप काम करना चाहते हैं तो दिल खोल के करें माशाल्लाह से। बहुत ही ज़बरदस्त है। ये पहली दफ़ा 2-2 बच्चे देती है, ठीक है ना। फर्स्ट टाइम पहली दफ़ा 2-2 बच्चे देती हैं, तो माशाल्लाह साल में 2 दफ़ा बच्चे देती हैं। बहुत ही प्यारी चीज़ है भैया। अभी आप एक एक चीज़ को अलग से भी देखो माशाल्लाह। ये चेक करें, कार्गो हमारी आल पाकिस्तान में होती है। अगर आप कहीं से भी कार्गो करवाना चाहें तो माशाल्लाह कार्गो हो जाएगी। हमारे यूट्यूब चैनल शहजाद गोट फार्म को लाजमी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन पर भी प्रेस लाजमी करें माशाल्लाह। ये चेक करें भैया। अभी आपको मेल फीमेल अलग अलग से भी दिखाते हैं, प्राइस भी आपको बताते हैं। प्राइस फाइनल होगी हमारी। ये अगर किसी भाई को भी चाहिए, पुट्ठे का हिसाब लगेगा। अगर पुट्ठे से लेने हो तो रेड वोइल, नहीं तो अलग से रेट ज़्यादा लगेगा। ये अगर किसी भाई ने लेना, फाइनल आपको 16,000 के हिसाब से मिलेंगी, क्योंकि इनमें जो बकरियां हैं वो गब्बान है, ठीक है ना, कन्फर्म गब्बान है। आपको बकरियां भी दिखाते हैं और बकरे भी अलग से दिखाते हैं। बकरी पकड़ा हुआ है क्या माशाल्लाह, नंबर 1 पे ये आ रही है। ये भैया आप चेक करें, ये कन्फर्म गब्बान है, ठीक है ना। अभी आपको इसका जो है ना पीछे से दिखाते हैं। थैली भी बना रही है और कन्फर्म डबल हड्डी वाली है माशाल्लाह। फर्स्ट टाइम हम जो भी माल आपको दिखा रहे हैं बकरियाँ, ये फर्स्ट टाइम पहला हुआ इन सब का। ये चेक करें भाईजान, ये थैली बना रही है। ये देखें, आप खुद देखें, ये पीछे से भी चेक कर लें, ठीक है ना। छोड़ेगा, ये देखें माशाल्लाह कन्फर्म गब्बान है भैया। नंबर 2 पे ये आ रही है माशाल्लाह। दांतों में 2 दांत, जान में डबल हड्डी वाला जानवर है माशाल्लाह। ये चेक करें, ये भी आपको दिखाते हैं। ये भी कन्फर्म गब्बान है, ठीक है ना। इसकी हाइट लंबाई माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत प्रिंट में, बहुत ही प्यारी चीज़ है। ये भी देखें भैया, ये थैली बना रही है। ये चेक करें आप, और ये पीछे से भी देख लें माशाल्लाह कन्फर्म ये भी गब्बान है। ये चेक करें, जिस चीज़ की गारंटी होगी वो कन्फर्म गब्बान होगी, ठीक है ना। और नंबर 3 पे माशाल्लाह ये भी चेक करें मेरा भाई, ठीक है ना। ये तकरीबन 1 महीने की गब्बान है, 1 महीने की। वो जो दिखाई हैं वो थोड़ी ज़्यादा है इनसे, ठीक है ना माशाल्लाह। ये चेक करें भैया, भी दिखाओ भी। ये भी देखें माशाल्लाह, जब ये ब्रीडर खड़ा है, काफ़ी बड़ा ब्रीडर है भैया, काफ़ी बड़ा। और नंबर 3 पे ये भी देखें माशाल्लाह। नंबर 4 पे सॉरी, ये थैली बना रही है अपनी गोद खड़ा था माशाल्लाह। ये देखिए, ये चेक करें भैया, ये तकरीबन 2 से 2.5 महीने की गब्बान है। ये भी चेक करें आप। कार्गो हमारी आल पाकिस्तान में होती है। अगर किसी भाई ने भी कार्गो कराना होगी कहीं से भी माल, तो वो हो जाएगा। ये भी बकरी खड़ी हुई है, ये भी गब्बान है। ये चेक करें भैया माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत और प्यारे जानवर हैं। और माशाल्लाह ये बकरे खड़े हैं, 2 बरा नस्ल के हैं और जो है ना बाकी 2 टेडे हैं, प्योर टेडे। 2 बरा नस्ल के, 2 प्योर टेडे, ठीक है ना। एक बड़ा बहुत ही बड़ा ब्रीडर हैवी किस्म का है माशाल्लाह से। ये चेक करें, ये आपको ऐसे जानवर भैया कहीं से भी नहीं मिलेंगे माशाल्लाह। ये चेक करें, बहुत ही खूबसूरत और प्यारे जानवर हैं। जो भाई पहले रब्ता करेगा डील उसी के साथ होगी माशाल्लाह से। चेक कर सकते हैं भैया, ये सब के सब जानवर देखें माशाल्लाह।